1000 लीटर दूध हर दिन। नमस्कार दोस्तों, बंसी विष्णु एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फिलहाल मैं बेल्जियम के एंटरप शहर में हूँ और आज हम शहर से कोई 23 किलोमीटर दूर पे एक यहाँ का जो तबेला है, भैंसों का तबेला जो होता है ना, गाय भैंस का, वो तबेला देखने जा रहे हैं कि यहाँ के लोग किस तरह से गाय भैंस रखते हैं एंड तबेले में किस प्रकार से दूध वगैरह लेते हैं, बेचते हैं। वो सब कुछ आपको इस वीडियो में आ सकता बिना इधर सोसाइटी के पासवर्ड जाने हुए। इधर सोसाइटी का व्यू कैसा होता है, थोड़ा व्यू दिखा देता हूँ। कम ऑन, इधर देखो, इतना शानदार और ग्रीन बना रखा है ना, एकदम गार्डन वगैरह, घास कटिंग करके बढ़िया बढ़िया पेड़ लगा रखे हैं। मतलब आपको कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं, इतना बढ़िया यहाँ पे फर्स्ट क्लास। आई होप कि वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा। यहाँ पे वैसे लोग मोस्टली साइकिल चलाते हैं, लेकिन हम लोग स्कूटर पे जा रहे हैं। हमारे साथ में फिर कौन आएंगे पता है? नाम तो मुझे भी नहीं पता अभी तक। साथ में घूम रहे, लेकिन मैं नाम, जाति, ये सब मैं कभी नहीं पूछता। काम क्या करते हो, कितना कमाते हो, ये नहीं पूछता। ये पूछना भी नहीं चाहिए। नाम जरूर पूछना चाहिए, लेकिन ये सब मत पूछिएगा। तो चले पुष्पेंद्र भाई जी, ये सब यूरोप के वासी है भाई साहब, अभी मारवाड़ के नहीं है। इनका एनआरआई पासपोर्ट है इधर का ही। और इनको फायदा क्या पता है? जब भी ये लोग 65 साल के हो जाएंगे तो गवर्नमेंट इनको 1.5 लाख रुपया महीना देगी फ्री में, पेंशन के रूप में। मजे ही मजे है भाई साहब, कुछ करना ही नहीं है। चलो फिर करते, उसके आगे एक गार्डन जैसा होता है। ये जो दिख रहा है ना, इधर घोड़े वगैरह सब घुमाते रहते हैं, घोड़े वगैरह चलते हैं। तो ये छोटी सी सड़क है, अभी आपको चल के दिखाते हैं। अभी ये मैडम हमारे साथ में आ रहे हैं हमें पूरा दिखाने के लिए। अरे भाई, भैंस भी है यहाँ पे। क्या बात है, बहुत सारी भैंसे और गाय यहाँ पे है। वाओ। तो जैसा कि मैडम बता रही है, ये वाला जो ग्रुप है, भैंसे दूध दे रही है और इसके अंदर एक मेल भी है। ये 24 भैंसे है और इनके लिए तालाब भी बना हुआ है। ये खेत है इनके चरने के लिए। हाउ मेनी बफेलो यू हैव टोटल? बफेलो 110 भैंसे है टोटल, छोटे एंड मोटे। 125 गाय दूध देती है। मैडम जी बता रहे कि हमारे पास 110 गाय हैं। छोटी छोटी बेबी जब 1 महीने की होती है उसको बेच देते हैं। From our farm we have in total 70 hectares, but most of the ground we can rent. It's not our own. Oh yeah. Yeah, but Yeah. I look on Facebook from India. Yeah. I see the buffalo farms there. Yeah. And the buffaloes there, they have no hair. And they give a lot of milk. Yeah. It's the Mura buffalo. Yeah, Mura. Yeah, they give 25 liters every day. Yes, तो जैसा कि मैडम बता रही है, हम लोग घास के जो खेत हैं वो हम लोग रेंट पे रख लेते हैं। भैंसों का खर्चा बहुत ज्यादा होता है, दूध कम देती है। ये आगे हैं गायों के जो तबेला है, इसमें आ चुके हैं। एंड यहाँ पे 110 गाय है। मैं only working with two people. Me and my husband. Really? भाई साहब, ये तो कमाल बात हो गई। ये और इनके पति दोनों। 110 गाय, 20-25 भैंसे, बछड़े, सारा कुछ अकेले 2 लोग मैनेज करते हैं। Me and my husband, we work with a tractor. ट्रैक्टर? My God. Yeah, I see the videos in India. There's like 20 buffalo and there work 10 people. Yeah, exactly. Yeah. We. It's not the same. This is food storage. Yeah. कमाल का सिस्टम है भाई साहब, ये तो अनबिलीवेबल है। ये इन्होंने चारा भर के रखा है। और इधर मैं एक और चीज दिखाता हूँ, इनके जो व्हाट इज दिस बेल्ट? Do you have it in India? नो। Every cow has one necklace. Oh really? Yeah, and this is a transponder. Yeah, when they give a lot of milk, like 20 liter or 30 liter, they get more of the extra food. ओ भाई साहब, जो गाय ज्यादा दूध देगी उसको ज्यादा खाना मिलेगा, यहाँ से ज्यादा। क्या बात है यार, हर चीज सिस्टम है। ये है ट्रांसपोंडर है और हर गाय के यहाँ पे टैग और नंबर लगा हुआ है। हर काम तगड़ा सिस्टम। यू हैव अमेजिंग सिस्टम। Why we can work with 2 people. They have the basic needs. They all have the same. But if the cow just gave birth and needs small food, they get from there. Like 1 kilo or 2 kilo special food more. Okay. If they are in the end of the year of the lactation, they give less milk and they get maybe like 500 grams. Oh, you have piping system? Yeah, they go in there with this and then
They go in there like this, and then the food falls in. Really? अरे भाई साहब अब बात समझ में आई। देखो इधर आओ क्लोज। ये जो टैग लग रहा है ना, इसमें ऑटोमेटिक ट्रैक होता है। गाय, ये जो पाइप लगा है ना, वो उधर बाहर स्टोरेज से पाइप में से खाना इधर आ रहा है। तो गाय जब ऐसा पहन के उसके अंदर मुंह डालेगी तो उससे ऑटोमेटिक ट्रैक होगा और कौन सी गाय है उसके हिसाब से उसको खाना मिलेगा। ऑटोमेटिक सिस्टम है। वहां पे देख लो, ये पाइप लिख रहा है। My God, it's unbelievable. I see first time. Then I can tell you about this one. There are two things. This is the activity of the cow. Okay. You know, when it's the time for the cow, they need to get pregnant. They have more activity. Okay. Then we can see it in our computer. It's going high, and then we do the insemination. Oh. Because there's no natural bull. Yeah, it's with frozen semen. But we have to know the right moment. So when the cow has more activity, it gives an alarm to us, and we know the exact moment. Also, when the cow is sick, when he's lying down and not moving, because we have so much, we get an alarm on the computer, and we can see this cow is lying all day. Something problem. Yeah. ये एक और अंदर सिस्टम लगा है। ये पता लगाता है कि गाय बीमार है, गाय सिक कर रही है। गाय अगर बच्चा देने वाली है तब भी ज्यादा एक्टिविटी होती है। इनका कंप्यूटर में पता चल जाता है कि कुछ गड़बड़ है, तो वो आके उस गाय को चेक करते हैं। It registers how many milk they give, how many food they ate, how many footsteps they Okay. जब गाय मे बी मिल्किंग मशीन ऑटोमेटिक। Yeah, you can look, yeah. ओह, समझ में आ रहा है आपको? ये मशीन, गाय का जब मशीन दूध लगाते हैं ना, दूध निकालने के लिए, वो मशीन ऑटोमेटिक कंप्यूटर में दूध वहां अंदर जाता है तो वो ट्रैक कर लेता है कि कितना दूध गाय ने दिया ये नंबर वाली ने। तो उसके हिसाब से वो चारा देते हैं, उसके हिसाब से खाना पीना होता है, दवाई का इसके हिसाब से चलता है। गाय का नंबर भी यहाँ पे दिया हुआ है जो कंप्यूटर में सब वर्क करता है। और अभी वो गाय कैसे दूधते हैं वो भी आपको चल के दिखाएंगे। दिस वन ऑल्सो फ्रॉम मशीन। It's our own grass and mice. Yeah. We mix it. या रेखा भाई, ये जो चारा देख रहे हैं ना, ये मक्की का चारा एंड घास दोनों मिला के ये भी मशीन में मिक्स करके फिर ये भी हाथ से नहीं डालते, सब मशीन से ही डालते हैं। पूरा सिस्टम से डाला जाता है। इधर एक मशीन आती है, ऐसा डाल देते हैं। तो ऐसा मिला के कुल 110 गाय। एंड वेयर इज योर मिल्किंग सिस्टम हियर? Now twice a day the cows go out. And another. Yeah, they go all out. We have a waiting area. Really? Wait. And then in the meantime we clean the floor and the bedding. Wow, every day? 2 times a day. 2 times a day? दिन में 2 बार ये साफ किया जाता है। जब साफ करते हैं सब गायों को दूसरे जगह वेटिंग एरिया बना रखा। भाई आदमी का वेटिंग होता है ना, जैसे गायों का वेटिंग एरिया है, वहाँ पे वेट करती है गाय और ये दिन में 2 बार साफ करते हैं। They also they sleep on water beds. Yeah. They sleep. It's a cushion with water inside. Oh yeah, like this. Yeah. So they lay really soft. ये गाय वाटर बेड मतलब वो देखो गाय सो रही है ना, वहाँ पे बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है, मतलब एकदम नरम जगह है, वहाँ पे गाय सोती है भाई साहब। ये जो देखो बीच में दिख रहा है, ये बीच वाला ये तो खड़ा रहने के लिए, चरने के लिए, लेकिन सोना होगा तो वो जो बीच में दिख रहा है ना, वो गाय बैठी है वहां पे, वो सोती है और वो बहुत मुलायम और सॉफ्ट जगह है। ये सिस्टम है यूरोप में भाई साहब, तगड़ा सिस्टम है। एक एक गाय 25-25 लीटर दूध देती है। मसाज गाय को मसाज भी देते हैं भाई साहब। हम क्या कर रहे हैं, कैसे दूध हमारी गाय देगी भाई साहब। इधर देखो मसाज ले रही है, देखो गाय, ये देखो ऑटोमेटिक। Oh my God! ये this one is drinking water. This one is automatic. They have a lot of drinking points. ये देखो ऑटोमेटिक गाय पानी पी रही है, ये ऑटोमेटिक मसाज ले रही है। क्या क्या चीजें है भाई साहब, यहाँ पे हर चीज ऑटोमेटिक सिस्टम है। ओके मैडम, नेक्स्ट। Also when because the weather in Belgium is now sunny, but next moment it's raining. Yeah. So we have a weather station. When it's raining, it closes automatically. Really? And the wall goes up. When it's
good weather, the wall goes down and the roof ओ goes भाई up. साहब, एक और अमेजिंग बात है, ये मैडम बोल रही है कि हमारे यहाँ पे वेदर सिस्टम लगा हुआ है, मशीन लगी हुई है। जब यहाँ पे वेदर क्या है, अप एंड डाउन होता रहता है, ठंडा और गर्म, तो क्या होता है कि यहाँ पे ऑटोमेटिक ये जो जगह खुली दिख रही है ना, वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। सेट दिखाओ, वो देखो। एंड जब लगेगा कि गर्म है तो वापस खुल जाएगा। बारिश होगी तो ये सब मतलब खिड़कियां बंद हो जाएगी ऑटोमेटिक। बोलो क्या चाहिए? Nest, it goes in the ground. Underneath the entire stable, we have 2.5 meters. Deep. Yeah, a cellar with the This is like cow and buffaloes. it's the pipi and caca. Okay, okay. Yeah, I forgot also. तो गाय वगैरह जो गोबर करती है ना, वो इधर आता है, सब इकट्ठा हो जाता है। एंड दिस वन यू यूज फॉर सम Yeah, on our field. So with that, और टैंकर। ओके ओके, ये बड़ा सा जो टैंकर दिख रहा है ना, ये वाला, इसके पीछे एक टैंकर लगा हुआ, बड़ा बड़ा टायर, आप देखो तो। कैन वी सी दैट? we take it out and then we drive on our own field. ये गाय का गोबर जो पानी कीचड़ वगैरह सब गिराते हैं, वो अंदर टांके में जाता है, इधर पाइप से भर के इसमें भरते हैं। और ये टैंकर के टायर देखो भाई, कमाल के टायर है, आप पूछो ही मत कितने बड़े हैं। देखो ट्रैक्टर भी बहुत बड़ा विशाल का ट्रैक्टर है, देखो इतना बड़ा ट्रक के टायर देखो यार। ये भर के अपने खेत में पूरे में छांट देते हैं। सो मे बी एवरी 1 डे, एवरी 2 डे यू नीड टू ब्रिंग। We have in Belgium, we have rules. We only can put the nest on the field Yeah. from 15 February until 15 Augustus. Okay. Because when we put it on the field, when it's raining a lot, it goes into the soil and into the drinking water. So we only have a few months every year we can put it on the field. The rest of the year we have to storage in. You have big storage? Yeah, you don't get your permission to have a farm if you don't have enough storage. एक और कमाल की चीज है, इनको जो गोबर वाला पानी है वो भी फरवरी से लेके अगस्त तक खेत में छांटने की परमिशन है। उसके अलावा नहीं छांट सकते, क्योंकि वो पानी सब गोबर वाला जमीन के नीचे जाएगा तो वो ड्रिंकिंग वाटर में मिक्स हो जाएगा, इसलिए गवर्नमेंट अलाउड नहीं करती है। तो बाकी के महीने में वो स्टोर करके रखते हैं। ओके, या एंड ये कुछ खेती के इक्विपमेंट है। दिस वन यूज फॉर एग्रीकल्चर फार्मिंग। Yeah, we have some like this. We have a small one. Yeah, but for Belgium we have small ones. Small, yeah. ऐसा कुछ सिस्टम है। एंड अभी और चल के थोड़ा दिखाते हैं। कमाल कमाल सिस्टम है भाई साहब। वो पानी छांटने का देखो, वो पीछे लगा हुआ फुहारा जैसा ट्रैक्टर के पीछे। भाई साहब नौकरी करनी है तो आ जाओ। ये देखो एक और ट्रैक्टर, एक और जेसीबी मशीन, ये फीडिंग मशीन है भाई साहब। ये वो भी बोल रही थी ना, गायों को चारा देने के लिए। सो चारा इसमें भर देते हैं एंड फिर वो अंदर जाके पूरा खाली हिसाब से कर देते हैं। If you want, you can look inside. There are 2 big knives. They're turning. Okay. And when it's mixed, this goes Up. open, and then left, right, we have the food. चारा भरते हैं अंदर, वो लगे हुए हैं रोटर जैसा, वो घूमते हैं और ये ढक्कन खुल जाता है तो चारा इधर से खाली होता जाता है। तो थैंक यू। इधर दिखाओ मेरे को दो। ये देखो, ये पूरा अंदर ये घूमते हैं और पूरा चारा मिक्स होकर के इधर से बाहर जाता है। ये चारा भरा हुआ पीछे देख सकते हैं, ये लोडर है, ये लोडर इसमें चारा भरता है। वाह। and this one you use for them animals? We mix with the food. Oh, this is food? Yeah, but only a little bit. It's eiwit. Yeah. ये दाला कह सकते हैं भाई, जो गाय भैंस का दाला होता है ना। या ये किसी फूड को मिक्स करके बनाया गया है। तो ये पूरा यू ब्रिंग ऑल पैकेट। Dit is eigenlijk het enige voedsel wat we aankopen. You bring from direct factory maybe? Yeah, it's the only food we buy. Yeah. Wow, this is expensive? Yeah. More than wow. अब आगे भैंसे के बारे में। How old you ma'am? 37. 37. And your husband? 43.
43. And how many you have kids? One? Four? Yes, cool. Okay, thank you. Yeah. ये इनका भैंसे है भाई. मैडम इंफॉर्मेशन देती है फिर हम बताते हैं. ये जो जगह है, ये जो गाय है, ये अभी बच्चा देने वाली जब होती है ना, तो इस जगह पे रख देते हैं इनको. जैसे कि ये अभी बच्चा देने वाली है और वो भी बच्चा देने वाली है. ये गाय मुझे लगता है आज या कल में बच्चा दे सकती है. एंड या नेक्स्ट. This area here, I explained to you the necklace. Okay, yeah. But if we are milking the cows, I'll show you later. It's behind the wall. We milk them there. If we see the cow, it says something on his feet, or he's not okay, or he is sick, or we need to separate. We can push a button in the computer. And when the cows come out there, and the open door, another one. And automatically the cow gets separated. Really? Yeah. गाय दूध निकालने के लिए इधर आती है बाड़े में, पीछे वो पीछे वाले बाड़े से इधर आती है. जब गाय लगता है कि गाय को कुछ प्रॉब्लम है या कुछ तकलीफ है, ये नहीं करते काम. वो गाय जब दूध लेके दूध निकालने के बाद वापस जा रही होती है, तो कंप्यूटर ऑटोमेटिक उस गाय को अलग कर लेगा. ये दरवाजा इधर से बंद हो जाएगा, उस गाय को सेपरेट अलग कर लेगा ऑटोमेटिक. माय गॉड. Yeah. Then there's things when the vet needs to come, we can come here. So the cow is here. And when the feet of the cow is not okay, we don't use it much, but inside here. Some medicine or treatment. Yeah. Okay. ये जो जगह है, इसमें गाय आ जाती है और फिर इसका इलाज वगैरह करते हैं. अभी ये बोलने का हम ज्यादा यूज नहीं करते. The buffalo coming here? Yeah, they go outside. The ones we milk, they go outside around 12 o'clock. And now they come here. अभी शाम के 7 बजने को आया. इनके हस्बैंड ने गेट खोला है, भैंसे इधर आगे दूध निकालने के लिए. And maybe you going there? Yeah, I can show you. Okay. सुबह में जब दूध निकालते हैं उसके बाद उधर भेज देते हैं, तो वो उधर आराम करते हैं. तो अभी दूध निकालने का टाइम हुआ, इसलिए अब अंदर आ गए. इनके हस्बैंड ने गेट खोल दिया. क्या ही बताओ यार, मतलब इतना अमेजिंग सिस्टम मैंने नहीं देखा. हर चीज सिस्टमेटिक. ये देखो गाय पानी पी रही है, ऊपर से पानी आ रहा है, इधर से पाइप लगा हुआ है. Nice grass. We put it inside and we press it, and then we put like 3 or 4 layers of plastic. Plastic, yeah. Yeah, so it's vacuum. This storage. With the animals we just have enough ground around. And it's just enough to feed them 1 year. Okay. दूसरी बात, ये जो आपको दिख रहा है पीछे स्टोरेज बना हुआ है, ये मक्की का जो चार होती है ना, उसको स्क्रैप करके उसका जो कुतर बना के इधर रख देते हैं. अगर ये यहाँ तक भरा होता है, ये वाला गोडाउन इस हाइट तक, तो इसको ये लोग क्या करते हैं ना, 3 से 4 लेयर प्लास्टिक से पूरा ढक देते हैं और एक वो वाला गोडाउन भर देते हैं. तो इनका पूरा साल का एक खाना पीना हो जाता है. और सितंबर महीने में ये यहाँ पे मतलब स्टोरेज आता है. तो अभी समझो जुलाई, अगस्त, सितंबर, आफ्टर 2 मंथ. ओके. हियर मतलब यहाँ तक भर दिया जाएगा, वो बाजू वाला भर दिया जाएगा, ये भी भर दिया जाएगा. इतना फूड स्टोर करते हैं भाई साहब. इधर भी गाय का एक और शेड बना हुआ है. ओह माय गॉड. इनके देयर इज योर हस्बैंड? Yeah. Okay, nice. But it's also before there were only cows here. Everything was nice and beautiful. But the buffaloes they destroy everything. Yeah, buffalo everywhere Sam. ये बोल रहे हैं गाय होती है वो बेचारी शुद्ध एकदम बढ़िया जगह रखती है, और जब भैंसे आए ना हमारा इधर तबाही मचाना शुरू कर दिया है. Where the buffalo sleep at night. Yeah, we try to make toys for them. Yeah, ये buffalo के लिए खिलौने भी बना रखे हैं. And this is small buffalo? Yeah. Okay. ये you not selling baby buffalo baby? No. We are for sale. Okay. Male and female both? You have male and female or only female? The male we have separate and we sell the meat in our shop. Meat? So you also slaughtering? Yeah, but we don't. Okay. We take away the bull and then we take back the meat. भाई साहब, बफेलो का जो बफेलो होता है ना मेल, जिसको पाडा बोलते हैं हम लोग, पाडे को ये लोग सेल नहीं करते हैं, उसका मीट बेचते हैं. तो वो क्या करते हैं, स्लॉटरिंग के लिए कहीं और भेजते हैं. वो कोई बंदा और उसको काट कूट के करता है, फिर उसको वापस लाके ये सेल करते हैं.
अब मैं क्या करूं, जो है बताना तो पड़ेगा। वी डोंट लाइक टू किल देम। अपने वहाँ पे भी भाई स्लॉटरिंग तो करते ही, आपको पता है। हम सेल करते हैं पाडा तो जाके बाजार में कहीं जाके बिक जाता है, तो बात तो वही की हुई है। और ये खुद करते हैं। दिस वन आल्सो ओके एंड दे हैव डिफरेंट साइज। This is mixed with cows. Yeah, cows. यहाँ पे छोटी साइज वाले हैं, इनके पास में छोटे गाय के बछड़े भी मिक्स है। Yeah, Every year. 1,000 liters every day. ओहो 4000 लीटर दूध हर दिन, लाइक 110 काउ, 120 काउ और 4000 लीटर दिन का दूध होता है। भाई साहब आप गुणा कर लो कितना दूध हुआ एक गाय का। एंड दिस वन ओनली फॉर काउ मिल्क एंड बफेलो मिल्क। Yeah, we milk always first the buffaloes, and that milk goes through the whole. I can show you later. It's a small one for buffalo. We milk the cows. Okay. The milk goes inside there, but we use the same area to milk. Okay, yeah, I understand. The cows. गाय पहले भैंस का दूध निकालते हैं, उसके लिए एक अंदर दूसरा टैंक बना हुआ है, ये पाइप से दूध चला जाता है। और गाय का दूध यहाँ पे आता है। गाय को बाद में जो जगह है वहीं पे गाय को दूध निकालते हैं। एंड दूध कहाँ निकालते हैं वो भी बताते हैं। यस, ये देखो गाय दूध निकालने की जगह। माय गॉड, यहाँ पे सिस्टम देखो भाई। सो हाउ दे एडजस्ट हियर? ऑटोमेटिक? Yeah. This fence goes up. And then they walk inside. And they turn. Turn automatically, buffalo one by one. Yeah. ये they coming from here? No, from the other side. Another. वो उधर वाले गेट से भैंसे एक एक करके इधर अंदर आते हैं और दरवाजा बंद हो जाता है और एक एक लाइन से ऑटोमेटिक खड़े हो जाते हैं। एंड जब दूध निकाल लिया जाता है तो इधर से बाहर निकलते हैं, लेकिन दूध है वो इधर देखो नीचे। कैन वी गो इनसाइड और नॉट लेटर? Buffaloes, it's better if they have it cold. Yeah, maybe. Okay. Cows, it's no problem. या इधर देखो ये दूध निकालने का जगह है और वो भाई साहब जो है सबके मशीन लगा देते हैं, ऑटोमेटिक दूध निकलता जाता है। कैसे ट्रैक करते हैं? ओह या ओह, ये देखो इधर भाई सिस्टम है, मशीन लगी हुई है, दूध निकल रहा है। इसने अभी 1.9 लीटर निकाला है। ये दूध आ रहा है देखो मशीन से, और इसने अभी 5. The number of the buffalo is 5.9 liters. Yeah, I see. Like how to track number. You put number, automatically track them. It's with a necklace, and when they go in, there's a... Okay. Hello. ये भाई साहब मशीन में बफेलो जब एंटर होता है ना अंदर, In these blue plates, when they go, it's difficult to milk. Cows are more easy. Yeah, cow. You can see we have to... Yeah, we use also. Yeah. बफेलो का दूध निकालना मुश्किल होता है भाई साहब, इसलिए इसको बांध के भी करते हैं। ओके या कमाल का सिस्टम है, ऑटोमेटिक यहाँ से टैंकर में पहुंच जाता है भाई साहब। ये तो अद्भुत जगह यार, अद्भुत काम कर दिया यार हम लोगों ने, पता नहीं कैसे यहाँ पे पहुंच गए। This is for the cows. Before we milk them, we use this. It's to clean the... ओके ये गाय का जो थन होता है ना उसको साफ करने के लिए इससे करते हैं, तब उसका एकदम क्लीन हो जाता है, हाइजेनिक जिसको बोलते हैं। चलिए तो पीते हैं इधर, घर जाके इधर पियेंगे। घर क्यों? घर तो अलग पीना तो पियेंगे। in the deep freezer. भाई साहब स्टोरी जानोगे तो आपको हैरानी हो जाएगी कि वेंडी कितना मेहनत करती है, कितना स्ट्रगल किया अपनी लाइफ में। ये सोचती है कभी कभी कि मुझे ये बिजनेस बंद कर देना चाहिए, लेकिन फिर भी ये कंटिन्यू चालू रखे हुई है। ये बोल रही है कि 2015 में मैंने दूध सेल करने के लिए पहले 1 टैंकर लिया, मैं 500 लीटर दूध लेके बाजार जाके बेचती थी, फिर 3 ट्रक हुआ, लेकिन मेरे 4 बच्चे हैं और मैं अगर जाती हूँ तो बहुत सारा प्रॉब्लम और टेंशन खड़ा हो जाता है। तो फिर मैंने वो धीरे धीरे सब सेल कर दिया। और दूसरी बात कि अगर आदमी रखूं तो एक आदमी का खर्चा मतलब 1500 यूरो है, और दूध का प्राइस है सेम इंडिया का भाई 0.46 यूरो, मतलब 40-45 रुपया। और पगार इंडिया में 10,000 में एक बंदा मिल जाएगा, 15,000 मिल जाएगा, इधर एक बंदे का सैलरी करीबन 2.5 लाख के आसपास जाता है। तो ये कैसे अफोर्ड करे? ये पॉसिबल ही नहीं है। ये बोल रही है कि मेरा जो फ्रीज है, जो डीप फ्रीजर है 3,000 यूरो का आता है, अगर मैं वो नया खरीदना चाहूँ तो वो भी मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। कितना स्ट्रगल कर रही है। गाड़ी हाई फाई है, देखो ऑडी कार है, लेकिन पुरानी कार है, ये खुद चलाती है,
ये दूध डिलीवरी करने अभी भी जाती है। इनका जो कस्टमर है उनको 400 लीटर दूध चाहिए तो वो क्या करती है, ये बड़े 30-30 लीटर के जो कंटेनर दिख रहे हैं ना, उनमें भर करके ये सेल करती है। ये जो है बफेलो का एक